पापा घर में भर रहा है। मम्मी तेज बारिश फोन को बताना ये फोन में पानी पापा ने खुद बोला है। ओ पीछे जा अंदर घर के अंदर पानी भर चुका है। तेज बारिश वो भी दिल्ली एनसीआर में। वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बंटी ब्लॉग। ये देखिए कितनी तेज बारिश दिखनी होगी आपको। बारिश ना देखे तब भी देखिए पानी कितनी तेज